हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये है मेरी टाटा अल्ट्रोज की पेट्रोल वेरिएंट। तो मैं आज के इस वीडियो में मैं टाटा अल्ट्रोज की पेट्रोल वेरिएंट नेचुरली एस्पिरेटेड जो है एंड इसी के साथ टाटा अल्ट्रोज की डीजल दोनों का ही मैं नॉइस टेस्ट करने वाला हूँ बोनेट ओपन करके। तो आप बाहर से सुन सकते हैं, मतलब बाहर से सुन सकेंगे कि कितना नॉइज आता है इंजन का। कार जब आइडल पे खड़े रहती है, ठीक है, स्टार्ट पे आइडल पे खड़े रहती है, बोनेट ओपन करने के बाद कितना साउंड आता है। तो ये पहले पेट्रोल का करते हैं एंड उसके बाद सेकंड वीडियो में आपको डीजल का मिल जाएगा। तो लास्ट तक जरूर बने रहे वीडियो में। एंड जो भी कहते हैं कि मतलब इसका पेट्रोल भी डीजल जैसा पूरा साउंड करता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है, वो आज आपको प्रूफ मिल जाएगा। तो मैंने सोचा कि एक ऐसे छोटा सा बना देता हूँ जिसमें आपको डीजल और पेट्रोल को दोनों कंपेरिजन मिल जाए, कितना नॉइज करता है दोनों। देखो, कोई भी कार हो डीजल उसका उसको लाइट बंद करते हैं, कोई भी कार हो डीजल उसका नॉइस करता ही है, ठीक है, डीजल उसका नॉइस करता ही है। अगर आप बोनेट ओपन कर देंगे तो वो तो उस पर डिपेंड करता है कि कैबिन इंसुलेशन कैसा किया गया है, उस पर डिपेंड करता है। तो अभी चलिए देखते हैं पहले पेट्रोल का। तो अपन पहले इसको स्टार्ट करके इसका बोनेट ओपन करते हैं। तो ये है पेट्रोल 1.2 नेचुरली एस्पिरेटेड। कार में स्टार्ट है, इंजन वार्म अप हो चुका है, तो 1000 के नीचे आरपीएम आ चुका है। तो इतना साउंड आता है, आप सुन सकते हैं। थोड़ी हवा भी चल रही है तो शायद उसका भी नॉइज आ सकता है। तो अब इतने ही सेम एंगल से आसपास इतना ही दूर जाके, इतना ही पास जाके मैं डीजल वाले में आपको साउंड सुनाता हूँ। तो अब स्विच करते हैं डीजल वाले वीडियो में। वो रहेगी टाटा अल्ट्रोज की डीजल वेरिएंट। ये पेट्रोल है, पेट्रोल का आपने साउंड सुन लिया आइडल पे। अब चलते हैं डीजल वाले में।